अपनी जिंदगी भी तुझ पे जो लुटाऊंगा, तेरे एहसानों का बदला चुका न पाऊंगा। अधूरी ख्वाब की जैसी थी हर खुशी अपनी, ढली थी अश्कों की रंगों में हर हंसी अपनी। किसे सुनाते भला जाके बेबसी अपनी, मैं तेरी पूजा में जो उम्र भी बिताऊंगा, तेरे एहसानों का बदला चुका न पाऊंगा। चलिए दोस्तों, टाटा बाय बाय। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। ठीक है दोस्तों, लव यू। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सपोर्ट करिए।